नोकिया की इस फेमस एसएमएस टोन को तो आप सभी ने सुना ही होगा। क्या आपको पता है इस ऑडियो का एक्चुअल मतलब ही होता है एसएमएस, और इस ऑडियो फॉर्मेट को बोलते हैं मोर्स कोड। मोर्स कोड को डेवलप किया था सैमुअल मोर्स ने। बट सबसे बड़ा सवाल, मोर्स कोड आखिर होता क्या है? मोर्स कोड लेटर ऑफ अल्फाबेट का कोड है जो कि कॉम्बाइन होकर बनता है डैश और डॉट से। यूज किया जाता है फास्ट कम्युनिकेशन के लिए बाय द हेल्प ऑफ लाइट, बाय द हेल्प ऑफ साउंड, बाय द हेल्प ऑफ वायरलेस सिस्टम। वैसे देखते हैं कमेंट में कितने लोग बता पाते हैं कि स्क्रीन पे अभी कौन सा मोर्स कोड लिखा हुआ है। और इसी के साथ साथ नीचे फॉलो सब्सक्राइब जो दिख रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में।